Good morning, all of you. Today I am starting with the chapter 7, that is employment, growth, informalization and other issues. Now in this topic, we have different things to study. One is employment, workers, but we will be studying both employment and unemployment. So in this topic, the first thing we study is what actually are workers. Workers, as you know, are all those who are engaged in economic activities. These people, those who are engaged in economic activities, are called as workers or employed people. Next is the definition. The same person is a worker. Then we talk about there are certain activities which are not included. These are called as unproductive activity, and all unproductive activities are not included while we are talking about employment. So what are actually unproductive activity? When payment is not being made. If there is no payment made, then we call it as an unproductive activity. Only the productive activities are considered. We define the workers. All those who are engaged in economic activity or productive activity are called workers. Now, productive activity, as I've explained earlier, means that the person is getting some wages. If they are not paid wages or any form of gain, the activity is called as unproductive. Now, if we look at the condition, we have around 400 million strong workforce in India, out of which we have a certain percentage of urban women, then rural workforce women and in rural area. To understand all this, we are starting with certain topics, definitions, I should say to be exact. And the first definition which I talk about is called as workforce. Workforce means those people, those who are actually involved in economic activity. This means this is the people, those who are actually employed. Next definition we talk about is the labor force. Labor force ka matlab ho jata hai. All those people who are engaged, who can be engaged. That is, they can work and are fit to work, who are actually willing to work at the existing wage rate. So labor force and workforce are somehow related by an equation, and the equation which we have is that worker population ratio is the total number of workers employed divided by the population. Then we have worker participation ratio. How do we measure employment? Employment measure karne ke liye hamare paas alag alag tarike ho jate hain. Kuch hum usual us pe lete hain, status pe lete hain, kuch weekly status pe lete hain, aur kuch hum daily status pe lete hain. Then we come to a topic which is called as kind of workers. Workers ko hum classify karte hain. Sabse pehle हम देखते हैं क्लासिफिकेशन. सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर वो होते हैं जो अपने आप ही एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हैं. जैसे आपकी कोई शॉप है तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड लेबर हो. तो ये जो आपके सेल्फ एम्प्लॉयड लेबर हैं, ये एक कैटेगरी होगी. और दूसरे आपके हो जाते हैं हायर्ड लेबर. हायर्ड लेबर आपके दो तरह के होते हैं. एक होते हैं आपके रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयड और दूसरे आपके हो जाते हैं कैजुअल लेबर. कैजुअल लेबर का मतलब वो लेबर हैं जो कैजुअल लेबर वो होते हैं जो रेगुलरली एम्प्लॉयड नहीं होते. रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज आर दोज एम्प्लॉयज हु एंगेज बाय समवन और एज एन एंटरप्राइज एंड पे हिज और हर वेजेस ऑन अ रेगुलर बेसिस. अब जैसे आप कोरोना के केस में देख लीजिए, अभी कोरोना में बहुत सारी प्रोडक्टिव यूनिट्स आपकी बंद हो गई थी. तो जो यूनिट्स बंद हो गई, वहाँ पे जो कैजुअल लेबर थे उनका काम खत्म हो गया, लेकिन जो रेगुलर वर्कर्स हैं उनका आपका कंटिन्यूएशन में काम है. Next we study is, now in this chapter, this is very important. How do we define, how do we work upon this? These two graphs aapko diye hain, inko interpret karna. First thing is that distribution of workers.
ये हमें पता है हमारे वर्कर्स तीन तरह के होते हैं, या तो वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं, या वो रेगुलर होते हैं, या वो कैजुअल होते हैं। अब ये जो हमारे तीन केसेस हैं, सैलरी, रेगुलर, सेल्फ एम्प्लॉयड, को हमने डिवाइड किया है अर्बन और रूरल एरिया में। अर्बन एरिया में हम देखते हैं कि 42% जो है हमारे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, और 56% हमारे सेल्फ एम्प्लॉयड हैं आपके रूरल एरिया में। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जो हमारी वर्कफोर्स है रूरल एरिया में, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की ज़्यादा प्रॉस्पेक्ट, लोग जो है वो रूरल एरिया से अर्बन एरिया किसके लिए आते हैं? इन सर्च ऑफ जॉब्स। जॉब्स का मतलब हो गया हायर्ड वर्क। सो सेल्फ एम्प्लॉयड इज 56% इन रूरल एरिया, वेयर इट इज ओनली 42% इन अर्बन एरिया। दूसरी कैटेगरी पे आ जाओ, रेगुलर वर्कर्स। आप देखोगे अर्बन एरियाज में हमारा रेगुलर वर्कर जो है वो 40% है। क्यों? क्योंकि हमारे स्किल लेबर्स होते हैं ज़्यादातर, वेर एज अर्बन एरिया में खाली 7% है आपका रेगुलर सैलरी एम्प्लॉयमेंट। बट कैजुअल लेबर आपका जो है रूरल एरिया में 37% है, वेर एज अर्बन एरिया में 18%। अब ये जो रूरल एरिया में इतना ज़्यादा है आपका, इसका रीज़न ये हो जाता है कि जो आपका कैजुअल वर्क है, सीजनल एम्प्लॉयमेंट होता है, हार्वेस्टिंग सीजन होता है, इस टाइम ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट कैटेगरी इज, नेक्स्ट एनालिसिस विच वी टेक इज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कर्स जेंडर वाइज। अब अगर हम जेंडर वाइज देखते हैं तो जेंडर वाइज में है ऑलमोस्ट जो मेल है, इसी कैटेगरी को लेकर चल रही है, मेल जो है उसमें ज़्यादा, मेल और फीमेल में ज़्यादा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का फ़र्क नहीं है, लेकिन जो रेगुलर सैलरीड आपके मेल्स हैं वो आपके ज़्यादा है, रेगुलर सैलरीड फीमेल्स आपकी कम। उसका रीज़न क्या हो जाता है? उसका रीज़न ये होता है कि जो फीमेल्स हैं उनको कई बार लीव वगैरह लेनी होती है, मैटरनिटी लीव होती है, चाइल्ड बेयरिंग लीव होती है, या फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनके पास ज़्यादा होती हैं, तो वो रेगुलर सैलरी कम हो जाती है। फिर एजुकेशन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कि एजुकेशन भी कम होती है, इसलिए वो स्किल लेबर नहीं। ऑलमोस्ट आपका 30% के करीब जो है वो आपका कैजुअल लेबर होता है मेल्स में, और फीमेल्स में आपका ये 30-40% के करीब होता है। सेम रीज़न कि फीमेल वर्कर्स जो है वो ज़्यादा स्किल लेबर नहीं होती, तो इसलिए वो जो है कैजुअल लेबर के लिए ज़्यादा जाती है। अब अभी एनालिसिस जो हम लेते हैं उसमें हम लेते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कफोर्स बाय इंडस्ट्री। इंडस्ट्री में आपकी तीन इंडस्ट्री होती है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी, तीन सेक्टर्स हैं। प्राइमरी सेक्टर जिसमें आपका क्या आ जाता है, जो हम नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं, जैसे एग्रीकल्चर है, फिशिंग है, माइनिंग है, ये आपका प्राइमरी सेक्टर में आ जाता है। अब प्राइमरी सेक्टर में आप देखोगे कि रूरल एरिया में 76% पॉपुलेशन जो है वो आपके प्राइमरी सेक्टर है। प्राइमरी सेक्टर की सबसे बड़ी चीज़ होती है कि यहाँ पे एजुकेशन या स्किल लेबर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए आपके रूरल एरियाज में 76.7 है और अर्बन एरियाज में है 9.6। सेकेंडरी सेक्टर देखो, सेकेंडरी सेक्टर का मतलब होता है मैन्युफैक्चरिंग। जो हम प्राइमरी सेक्टर के रॉ मटेरियल्स को लेकर के कुछ फिनिश गुड्स बनाते हैं वो सेकेंडरी सेक्टर हो जाता है। रूरल एरिया में ये खाली 10.8 है, लेकिन अर्बन एरिया में ये आपका 31.3%। ठीक है, नेक्स्ट आप आ जाइए टर्शियरी सेक्टर में। टर्शियरी सेक्टर में आपका 12.5% जो है वो रूरल एरिया में है और ऑलमोस्ट 59.1% अर्बन एरिया में। क्यों? इसका रीज़न समझो। इसका रीज़न ये है कि आपका अर्बन एरियाज में आपके स्किल जॉब्स ज़्यादा हैं, क्योंकि स्किल जॉब ज़्यादा हैं इसलिए इस सिचुएशन में आपके लिए ये सिचुएशन हो जाती है कि आपके पास टर्शियरी सेक्टर के वर्कर्स जो है वो आपके पास ज़्यादा हो जाते हैं। ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट आपके पास जो डाटा दिया हुआ है इसी को हम प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर को हम मेल फीमेल में स्टडी करते हैं। जब हम मेल फीमेल में स्टडी करते हैं तो हम देखते हैं कि मेल फीमेल में हम देखते हैं कि प्राइमरी सेक्टर जो है उसमें फीमेल्स जो हैं वो 75.1% इंक्लूडेड है, मेल्स कम है। सेम रीज़न कि इस एरिया में क्या हो जाता है, आपका जो है फीमेल्स की जो है स्किल लेबर अपॉर्चुनिटीज़ कम होती हैं, सीजनल एम्प्लॉयमेंट वगैरह होता है, इसलिए फीमेल्स आपकी प्राइमरी सेक्टर में ज़्यादा हो जाती है।
सेकेंडरी सेक्टर में आप देखोगे ऑलमोस्ट ज़्यादा फर्क नहीं आता है, 17.6% मेल्स आपके इन्वॉल्व होते हैं और 11.8% आपकी फीमेल्स इन्वॉल्व हो जाती हैं। लेकिन अगर आप टोटल के देखो तो 60% ऑफ द पॉपुलेशन इज इन प्राइमरी सेक्टर, 15.8% इन सेकेंडरी सेक्टर। बारी बारी शुरू से हम एक ही बात कर रहे हैं कि सेकेंडरी सेक्टर हमारा ज़्यादा डेवलप नहीं हो रहा, ज़्यादा डेवलप नहीं हो रहा इसलिए वो जॉब ज़्यादा क्रिएट नहीं कर पा। टर्शियरी सेक्टर जो है वो आपका 28.6% है मेल्स और 13% फीमेल के लिए है। डेफिनेटली सेकेंडरी सेक्टर में जॉब ज़्यादा हो रही है लेकिन फीमेल्स कम जा रही है क्योंकि टर्शियरी सेक्टर में आपको स्किल लेबर की ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। आफ्टर दिस द नेक्स्ट थिंग विच वी डू इज वी कम टू वॉट इज कॉल्ड एज क्या हाईलाइट्स हैं। प्राइमरी सेक्टर इज द मेन सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। हमारे जो टोटल वर्किंग फोर्स है 3/4 जो है वो रूरल एरिया में है और वो डिपेंड करता है आपका एग्रीकल्चर पे, माइनिंग और क्वेरिंग पे। मोस्ट मेन एंड वुमेन वर्कर्स आर कंसंट्रेटेड इन दी प्राइमरी सेक्टर। अब इसके बाद नेक्स्ट हम करते हैं ग्रोथ एंड चेंजिंग स्ट्रक्चर ऑफ द एम्प्लॉयमेंट। अब इसमें आपको अलग अलग ग्राफ दिए हुए हैं। ये ग्राफ्स हैं, ये क्या डिटेन कर रहे हैं कि जैसे जैसे देखो हमारा 1951 से लेके 97 तक का ये जीडीपी आपका इंक्रीज करता जा रहा है। अब जब हमारा जीडीपी इंक्रीज कर रहा था शुरू की ईयर में हमारा एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रहा था, बट आप देखोगे 1990 के बाद जब हमारी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी शुरू हुई है उसके बाद से हमारा एम्प्लॉयमेंट घट रहा है। तो एक टर्म हम होती है जिसको कहते हैं जॉबलेस ग्रोथ। ग्रोथ तो हो रही है, ग्रोथ हो रही है, जीडीपी आपका बढ़ता जा रहा है लेकिन उसके करस्पॉन्डिंग एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हो रही है, इसको हम कहते हैं जॉबलेस ग्रोथ। नेक्स्ट आपका जो है इंफॉर्मेशन जो है वो आपकी दी हुई है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कफोर्स शोज सब्सटेंशियल शिफ्ट फ्रॉम फार्म वर्क टू नॉन फार्म एक्टिविटीज। देखिए एम्प्लॉयमेंट में क्या फर्क आ रहा है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट 61% था 72 में ये कम होता जा रहा है। अब जो आपको लेकर सबकी मुद्रा योजना जो है आपके प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जो बहुत सारी योजनाएं शुरू की हैं, स्टार्टअप्स वगैरह जो शुरू किए हैं वो सारा जो है सिर्फ हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। रेगुलर सैलरीड वर्कर्स ऑलमोस्ट सेम है, कैजुअल लेबर हमारा बनने लग गया है। क्या ट्रेंड है, पीपल हैव मूव फ्रॉम सेल्फ एम्प्लॉयड एंड रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज टू कैजुअल लेबर। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज कैजुअलाइजेशन ऑफ वर्कर्स। परमानेंट जॉब से अब ज्यादा से ज्यादा शिफ्ट होते जा रहे हैं आपके वर्कर्स। ऑर्गेनाइजेशंस आपके दो तरह के होते हैं, फॉर्मल और इनफॉर्मल। फॉर्मल को हम कहते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर और इनफॉर्मल को हम कहते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, ऑल दोज वर्कर्स वर्किंग अंडर पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर एस्टैब्लिशमेंट्स विच एम्प्लॉय 10 और मोर, 10 या 10 से ज़्यादा जिसमें वर्कर्स होते हैं वो फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स होते हैं। अब इस फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स में बेनिफिट क्या हो जाता है, फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स को जो है हम बहुत सारी फैसिलिटीज देते हैं। इनफॉर्मल सेक्टर में आपके वो लोग आ जाते हैं जो स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं एंड सेल्फ एम्प्लॉयड पीपल। इट इंक्लूड्स मिलियन ऑफ फार्मर्स, एग्रीकल्चरल लेबर्स, ओनर ऑफ स्मॉल एंटरप्राइजेज एक्सेट्रा। फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स में क्या बेनिफिट है, ट्रेड यूनियंस होती हैं, उनको रेगुलर इनकम मिलती है, वो सोशल सिक्योरिटी होती है उनके पास लेबर लॉज होते हैं जिससे उनको बेनिफिट मिलता है। लेकिन आपके जो इनफॉर्मल सेक्टर है they live in slums, they don't have रेगुलर इनकम, उनके पास टेक्नोलॉजी अपडेटेड नहीं होती, उनका कोई अकाउंट्स नहीं होता, उन्हें कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलता, कोई प्रॉपर कंपेंसेशन नहीं मिलता। एज एन इकोनॉमी ग्रोज मोर एंड मोर वर्कर्स शुड बिकम फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स और इनफॉर्मल सेक्टर्स का कम होना चाहिए। लेकिन हमारे केस में इंडिया में क्या हो रहा है कि हमारे फॉर्मल सेक्टर का जो है वो कम होता जा रहा है और हमारा इनफॉर्मल सेक्टर बढ़ता जाए। ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन है फॉर्मल सेक्टर में 23% मेल, इनफॉर्मल सेक्टर में 249.8 मेल्स, फीमेल 4.8 है और वो अब आपकी 118.2 हो गई है।
अभी कैलकुलेशन दी हुई है आपको, ये जो मैं क्लास में न्यूमेरिकल्स में आपको करवा चुकी हूँ।